दोस्तों आप किसी भी टेक गेमर गीक से पूछिए, उनका जो सेटअप होता है ना, उसमें एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, मैकेनिकल कीबोर्ड। किसी का भी टेकी का सेटअप देखिए, दे विल से आई लव माय मैकेनिकल कीबोर्ड, और बहुत सारा पैसा खर्चा करते हैं वो लोग। लेकिन दोस्तों हम आज बताने वाले हैं आपको सबसे अच्छे मैकेनिकल कीबोर्ड्स अंडर 2000। हमारा टेक का जो वीडियो होता है ना, उसी के अंडर, लेकिन हमने कहा ऐसा वीडियो आप तक पहुंचाए विथ प्रोडक्ट्स जो आपको यूजफुल हो। तो बेसिकली आज के वीडियो में जबरदस्त मैकेनिकल कीबोर्ड बताने वाले हैं 2000 के नीचे। और दोस्तों रेगुलर वीडियो नहीं है ये, अनबॉक्सिंग वगैरह नहीं करने वाले हैं, सीधा जो लोग इस्तेमाल करते हैं उनके साथ बात करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारे रेसिडेंट गीक टेकीज हैं उनको ही पूछते हैं, सभी मैकेनिकल कीबोर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये जो है ये है रेड गियर, राइट? यस, MK853। दिस इज अंडर 2000 रुपीज, राइट? सारे के सारे अंडर 2000। अच्छा, मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में एक चीज बताओ। मैंने सुना है उसमें रेड, ग्रीन, ब्राउन कीज आते हैं। वो ये स्विचेस के टाइप होते हैं अलग अलग, और मेरे हिसाब से तो रेड और ब्राउन बेस्ट होते हैं। ब्लू जो यूज कर रहे हैं हम लोग वो ज्यादा क्लिकी है। अच्छा, सो ये ब्लू वाला है, तो दीज वन कम विद ब्लू मैकेनिकल कीज। निकाल सकते हैं वैसे हर एक बॉक्स के अंदर की रिमूवल टूल भी आता है, राइट? ओके, एंड दिस इज अंडर 2000 रुपीज। यस, रेड गियर MK853। वैसे जो भी प्रोडक्ट्स मैं आपको बताने वाला हूं सभी के लिंक्स में नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। इस कीबोर्ड में क्या क्या फीचर्स है? व्हाट आर द फीचर्स यू गेट? RGB तो दिख रहा है मुझे। RGB है, आपको एक वॉल्यूम नॉब मिल जाता है, इट्स अ फुल 100% कीबोर्ड, और आपको हैंड रेस्ट भी मिल जाता है। फीचर रिच है, बट अच्छा है कि नहीं है 2000 रुपए यार, 2000 रुपए में 2000 रुपए में सब कुछ है। ओके, लेट्स मूव अहेड। ऑलराइट मारूफ, कौन सा इस्तेमाल कर रहे हो? ये कौन सा कीबोर्ड है? हम्स E2। हम्स E2। इसमें भी 7 कलर RGB आता है, सो अलग अलग सेटअप आप कर पाओगे। 87 कीज आते हैं। जो एरशाद का था वो 102 फुल साइज कीबोर्ड था, ये थोड़ा छोटा है, इससे भी छोटा आता है। और इसमें यूनिक क्या है? इसमें गेम मोड आता है। हाँ, और मल्टीमीडिया कंट्रोल भी कर सकते हैं। अच्छा, हाँ, इनबिल्ट लाइटनिंग इफेक्ट भी है इसमें। ओके, सो डायरेक्ट कीज भी हैं, आपको गेम वगैरह चालू करना है आप कर पाओगे, मल्टीमीडिया कंट्रोल्स वगैरह। ओवरऑल अ डिसेंट कीबोर्ड, अगेन 2000 रुपए का है। सागर के पास जाते हैं अभी। सागर इस्तेमाल करता है एंट ई स्पोर्ट MK1300 मिनी, और ये सीरियसली मिनी कीबोर्ड है। ये देखिए, लुक एट दिस, कितना छोटा है। यस, RGB वगैरह है इसके अंदर। अगर स्पेस क्रंच है देन यू कैन डेफिनेटली यूज दिस मिनी। वैसे फीचर्स के मामले में कैसा है? ये 60% ऑक्यूपाई करता है स्पेस, क्योंकि इसमें नम पैड है नहीं, इट्स अ वेरी स्मॉल, फुटप्रिंट छोटा है। कलर्स वगैरह चेंज कर सकते हो? यस, यू कैन चेंज द कलर्स। और क्या है साइड में? कुछ है कलर्स वगैरह? नहीं, इसमें नहीं। डिटैचेबल टाइप C दी है। ओ, टाइप C है इसमें, टाइप C केबल है, सो दैट इज गुड। और इसमें कितने 61 कीज आते हैं। ओके, चलिए रुचि के पास जाते हैं। रुचि भाई, बहुत ही इंटरेस्टिंग कीबोर्ड है, अगेन मिनी कीबोर्ड है ये कॉस्मिक बाइट का है। थीम इज 61 की मैकेनिकल RGB कीबोर्ड। कैसे लगा? अच्छा लगा मुझे। इसके हिसाब से ये 60%। तो अगेन स्मॉल मिनी कीबोर्ड है, दैट इज फुल साइज। वो बड़ा था, ये जो है ये छोटा है। बट ये क्या है भाई? ओ, इधर भी जुगाड़। इसको फ्लिप स्टैंड नहीं है इसको। हाँ, तो इसका एक नेगेटिव जरूर है, इधर जो रेज्ड होता है कीबोर्ड सो दैट यू कैन हैव इट एट एन एंगल, वो नहीं है इसमें, और इसीलिए ये जुगाड़ किया हुआ है जहाँ पे थोड़ा रेज्ड है, सो दे कैन यूज इट। अगेन इसमें भी अलग अलग RGB मोड्स वगैरह आते हैं। इसकी भी प्राइस 2000 के नीचे। सो अगेन इफ यू वांट दोज मिनी मैकेनिकल कीबोर्ड यू कैन लुक एट इट। ऑलराइट, अब 5th कीबोर्ड देखते हैं। ये है शिवा का कीबोर्ड। इंटरेस्टिंग है, इधर RGB स्ट्रिप है एंड इधर भी है साइड में। जनरली ये जो नीचे की तरफ होती है यू डोंट सी दैट। एंड ये भी मिनी कीबोर्ड है, लेकिन इसको स्टैंड है। ये जो स्टैंड ऋषि के कीबोर्ड को नहीं था, ये है, सो दैट इज नाइस। ये बेसिकली वेरी लक्स का है, ये चाइनीज कैरेक्टर्स हैं, बट एक चीज अच्छी है इसमें, दिस इज डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंट। अगर कॉफी चाय आप बहुत ज्यादा गिराते हो ये चल रहा है अभी। ओ यस, इट इज वर्किंग। तो अगर आपको ज्यादा पानी चाय आपके कीबोर्ड पे डालने की आदत है तो जरूर उसके पास देखिए। 5 कीबोर्ड्स ऑलरेडी हो गए हैं, लेकिन एक जो है ये बोनस है, और ये OG है हमारे OG बंदे के लिए। साजिद यूज करता है, और ये जो है ये फुल साइज कीबोर्ड है एंड इट इज वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर वंस है। जी हाँ, सबसे हाईएस्ट सेलिंग प्रोबेबली है। हैवी कौन सा? दिस वन, TVS गोल्ड। वैसे साजिद ये डुअल पर्पज है, किसी के सर में डाल दिया तो भी मतलब एज अ वेपन यू कैन यूज इट। इतना हैवी है, थोड़ा महंगा भी है, राइट? इट इज नॉट 2000 रुपीज, 2300, 2300-2400 का है। वैसे क्या है इसमें खास बात इतना पॉपुलर होने की? इस पर जो आप कैरेक्टर्स देख रहे हो वो लेजर एच्ड है। लेजर एच्ड है, हाँ।
और जो की प्रेसेस है दे आर सर्टिफाइड फॉर 50 मिलियन की स्ट्रोक्स 50 मिलियन। सो बेसिकली लॉन्ग लास्टिंग चाहिए तो 300-400 रुपए ज्यादा खर्चा कीजिए, लेकिन इसमें आरजीबी है? नो आरजीबी, नो नथिंग, प्लेन कीबोर्ड, महंगा भी है लेकिन लॉन्ग लास्टिंग। टीवीएस गोल्ड। वैसे जैसे पहले बताया, सभी जो कीबोर्ड्स मैंने बताए हुए हैं मैकेनिकल कीबोर्ड्स, उसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। वैसे दोस्तों कैसे लगा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा लाइक करना मत भूलिए। सब लोगों को इन्वॉल्व करके करते हैं, वी ऑल्सो हैव फन अलोंग द वे। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो तक कीप ट्रैकिंग, स्टे सेफ एंड कीप टाइपिंग। तुम्हारा टेबल छोटा है? नहीं तो क्यों इस्तेमाल कर रहे हो?